हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। दोस्तों तो मैं विजय आप सभी का स्वागत करते हैं। एक और नई जानकारी लेकर के आ गए हैं जो बीपीएसएम जो कार्यपालक सहायक थे उनके लिए। तो दोस्तों आप लोगों को बता दें कि बिहार के जितने भी जिला है उसमें आपको वेटिंग लिस्ट में रह गए थे एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट। तो उसके लिए आपको बेल्ट्रॉन के द्वारा एग्ज़ाम लिया गया था। एग्ज़ाम लेने के दौरान उसका एग्ज़ाम हुआ एमसीक्यू टाइप्स क्वेश्चन, और उसके बाद उसका टाइपिंग टेस्ट लेकर के, और टाइपिंग टेस्ट के बाद उसका जो है वो आपको फाइनल मेरिट लिस्ट 2131 कैंडिडेट का बनाया गया था। उसके बाद आपको ज्वाइनिंग भी आधे का लगभग करा दिया गया है। लेकिन जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें लगभग 4000 से प्लस यानी 4100 के करीब में आपको अभ्यर्थी जो है वो फॉर्म फिल किए थे, री रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया किए थे और उसमें एग्ज़ाम में जो है वो बैठे थे। तो 4100 में जो आपको 2131 का ही फाइनल मेरिट लिस्ट बना था। तो उसके लिए जो बचे हुए स्टूडेंट थे उन्होंने बीपीएसएम के कार्यालय में ऑफिस में एप्लीकेशन दिया गया बहुत सारे कि हमने एग्ज़ाम तो पास कर लिए हैं, लेकिन वहाँ पे टाइपिंग का जो एग्ज़ाम हुआ है, शेड्यूल हुआ, उसमें आपको कुछ गड़बड़ी हुआ, जैसे कीबोर्ड है ना ख़राब था, जिसके कारण हम लोग अच्छा से टाइपिंग टेस्ट जो है वो नहीं दे पाए। तो उसके आलोक में एक बीपीएसएम के द्वारा लेटर निकल के आ रहा है। तो क्या कुछ कहा जा रहा है, पूरी जानकारी आपको ऑफिशियल लेटर है उसके माध्यम से देने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो जैसा कि आप लोगों को ये दिख रहा होगा, ये फाइनल मेरिट लिस्ट जो है वो आपको 2131 अभ्यर्थी का जो है वो बना था। तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ एमसीक्यू टाइप है ना, यानी मल्टीपल चूज क्वेश्चन जो है वो आपको एग्जाम हुआ था, और हिंदी और इंग्लिश का जो है वो आपको टाइपिंग टेस्ट हुआ था। तो ये एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन में जो है वो आपको लगभग जो अभ्यर्थी थे जो पास थे वो आपको हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग के टेस्ट में जो है वो आपको फेल कर गए। एमसीक्यू टाइप्स जो क्वेश्चन था उसमें पास कर गए, लेकिन जो टाइपिंग का टेस्ट हुआ उसमें जो है वो उत्तीर्ण हो गए थे, जिसके लिए अभ्यर्थी जो है वो आपको आवेदन किए हैं कि हमको फिर से एक और मौका दिया जाए। तो उसी के आलोक में जो है वो आपको एक लेटर यहाँ पे बीपीएसएम के तरफ से। दोस्तों ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने आपको एमसीक्यू टाइप्स का एग्जाम हुआ उसमें सफल हो गए, लेकिन टाइपिंग टेस्ट हुआ उसमें असफल घोषित हो गए, तो उनके लिए बहुत ही खुशखबरी है, क्योंकि उनका एग्ज़ाम जो है वो आपको री एग्ज़ाम टाइपिंग का जो है वो फिर से होने वाला है। तो उसी के रिगार्डिंग ये लेटर बीपीएसएम के ओर से निकल के आ रहा है। तो आपको पूरी जानकारी देने वाला है, यहाँ देखिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं सतीश रंजन सिन्हा जो विशेष कार्य पदाधिकारी है बीपीएसएम के, उनके द्वारा जो है वो आपको सेवा में श्री राजीव कुमार श्रीवास्तव, महाप्रबंधक जो है वो बेल्ट्रॉन के यानी बिहार स्टेट इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड पटना, उनको ये लेटर के माध्यम से बता रहे हैं कि विषय में आप देख सकते हैं बेल्ट्रॉन द्वारा दिनांक 5/7/2022 को, यहाँ पे आपको टाइपिंग जो है वो दोस्तों मिस्टेक है, 12 के जगह जो है वो आपको 22 है ना। दिनांक 5/7/2022 को आयोजित दक्षा परीक्षा में मल्टीपल चूज क्वेश्चन एमसीक्यू में असफल है ना, परंतु टाइपिंग में असफल अभ्यर्थियों को रीटाइपिंग का अवसर दिए जाने के संबंध में प्राप्त आवेदनों पर उचित कार्रवाई करने के संबंध में, यहाँ आपको विषय जो है वो विषय में आपको साफ साफ लिखा हुआ है कि बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी थे जिनके द्वारा आवेदन दिया गया बीपीएसएम के ऑफिस में, और उनको है ना बताया गया आवेदन के माध्यम से कि मल्टीपल चूज क्वेश्चन एमसीक्यू में जो है वो हम लोग सफल हो गए हैं, पास हो गए हैं, लेकिन टाइपिंग का जो एग्ज़ाम हुआ उसमें हम है ना हम लोग असफल हो गए, जिसके कारण बहुत सारा प्रॉब्लम हुआ है ना। कीवर्ड जो है वो एग्ज़ाम सेंटर पे अच्छा नहीं था, इस तरह से उन्होंने आवेदन दिया है। तो उसी के आलोक में जो है वो आपको ये लेटर निकाला गया है। तो यहाँ पे और नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा है ना कि महाशय, यहाँ पे देखने को मिल जाएगा महाशय उपयुक्त विषयक विषय बेल्ट्रॉन के द्वारा और नियोजित कार्यपालक सहायक के दक्षता परीक्षा का आयोजन किया गया था। जैसा कि आप लोग को पता है कि जो अनियोजित थे उनका दक्षता परीक्षा जो है वो आयोजन किया गया था। परीक्षा में मल्टीपल चूज क्वेश्चन सीक्यू के साथ टाइपिंग की परीक्षा ली गई थी तथा उक्त के आधार पर
बेल्ट्रॉन द्वारा सफल अभ्यर्थियों का परिणाम परीक्षा फल घोषित करते हुए मेरिट लिस्ट जो है वो आपको प्रकाशित किया गया है, जैसा कि हमने भी फर्स्ट में आपको दिखाए हैं। इसके बाद कह रहा है कि इस कार्यालय को एमसीक्यू के उत्तीर्ण होने पर परंतु टंकन परीक्षा में यानी टाइपिंग परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने के कारण असफल अभ्यर्थियों द्वारा टंकन की परीक्षा पुनः लिए जाने का अनुरोध किया गया है। यानी जो अभ्यर्थी टाइपिंग में जो है वो आपको असफल हो गए, उनके द्वारा जो है वो अनुरोध किया गया है कि एक बार हम लोगों को फिर से मौका दिया जाए, है ना। इसके बाद कह रहा है कि अपने आवेदनों में उनके द्वारा परीक्षा केंद्र पर उपलब्ध कराए गए कीबोर्ड में खराबी होने का उल्लेख किया गया है। यानी जितने भी आवेदन जो पड़ा है उसमें उन्होंने उल्लेख किया है कि हम लोगों के एग्जाम सेंटर पे उनका जो कीबोर्ड था वो खराब था, जिसके कारण हम लोग अच्छा से टाइपिंग टेस्ट नहीं दे पाए हैं। इसके बाद यहाँ पे परीक्षा का आयोजन बेल्ट्रॉन के द्वारा किया गया है तथा परीक्षा सफल घोषित अभ्यर्थियों को बेल्ट्रॉन के पैनल में सम्मिलित किया गया है। अतः प्राप्त आवेदनों पर निर्णय बेल्ट्रॉन के द्वारा लिया जाना समीचीन प्रतीत होता है ना। इसके बाद अतः निर्देशानुसार नियमानुसार कार्रवाई हेतु प्राप्त आवेदनों को संकलन कर भेजा जा रहा है। यानी तो इस प्रकार से दोस्तों ये लेटर जो है वो आपको यहाँ पे देख सकते हैं, सामान्य प्रशासन विभाग यानी बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन सोसाइटी बीपीएसएम के द्वारा आपको निकाला गया है। और यहाँ पे कब का है तो 21/12/2023 का ये लेटर आपको देखने को मिल जाएगा, 21/12/2023 का। तो इस तरह से यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो है ना सतीश रंजन सिन्हा विशेष कार्य पदाधिकारी सर हैं बीपीएसएम के, उनके द्वारा जो है वो आपको यहाँ पे है ना लेटर महाप्रबंधक श्री राजीव कुमार श्रीवास्तव यानी बेल्ट्रॉन के जो महाप्रबंधक है उनको लेटर जो है वो आपको भेज दिया गया है। तो इस प्रकार से बहुत ही जल्द आप लोगों को ये एक नोटिस निकाल के बेल्ट्रॉन की तरफ से आपको आ जाएगा कि जितने भी है ना टाइपिंग में असफल अभ्यर्थी थे उसका जो है वो रीटाइपिंग का एग्जाम जो है वो आपको बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से जिन्होंने असफल हुए थे टाइपिंग टेस्ट में तो उनके लिए एक और मौका दिया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप लोग को है ना, आप लोग जितने भी थे 4,4100 उसमें से मात्र 2131 का पैनल बना है। तो उसके बाद जो बच गए थे जिनका आस खत्म हो गया था कि अब हम है ना फिर से नहीं हो सकते हैं बेल्ट्रॉन के पैनल में शामिल, तो उनको एक और मौका दिया जा रहा है। आप लोग जो है वो टाइपिंग का टेस्ट का तैयारी जो है वो आप लोग है ना लग जाइए और बहुत ही जल्द आपका ये फिर से रीटाइपिंग का जो है वो एग्ज़ाम का शेड्यूल आ जाएगा। तो जैसे ही कुछ और नया जानकारी आता है इसके रिगार्डिंग तो आपको इस चैनल के माध्यम से आपको सूचित कर देंगे। तो इस प्रकार से ये वीडियो आपको कैसा लगा है ना, अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो नीचे आपको टेलीग्राम व्हाट्सअप है ना ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जुड़ के और प्राप्त कर सकते हैं। जो भी न्यूज़ नोटिस होता है पीडीएफ वहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा आपको अगर कुछ मन में डाउट्स या करियर से संबंधित कोई भी क्वेरी हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, वहाँ आपको है ना रिप्लाई दिया जाएगा। तो फिर मिलते हैं इसी तरह के और एक नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।